आजिर भिडियोटी को प्रथम शेष पर्यंत देखंतु एवं शेष में पचरा जाइथिबा गोटे सहज प्रश्नर उत्तर दे लकी ड्र माध्यम ई फार्मिंग ओडिशा तरफ 20 टंकार उपहार पांतु। नमस्कार दर्शक बंधु मु प्रशांत आपण मानक पुणी थे स्वागत करुच्ची ओडिशार नंबर 1 फार्मिंग चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को। दर्शक बंधु आम आज आसी पहुंचीचु सरिषा गाँव में जोटा कि बालेश्वर जिले में अवस्थित। ये सरिषा गाँव में आम जड़े बनराज चाषी सहित देखा कलु एवं तांकठू जानबू जे सी चिक्स कौटू पाउचंती एवं बनराज कुकुड़ा जो लोक मैंने भावुंट बनराज कुकुड़ा गोटे बहुत प्रॉफिट दौची आम चाषी भाई सहित आलोचना करी से केते मात्रा प्रॉफिट पाउचंती एवं केते टंकार बिक्री करुँच एवं खाद्य कौन दौरान ये समस्त विवरण जानापी आप भिडियोटी को प्रथम शेष पर्यटन देखूँ। तेज दर्शक बंधु आ डेरी नक सीधा चल जा टॉपिक पर को। नमस्कार। नमस्कार। आपन ना कमलाकांत विषय आपण ये बनराज कुकुड़ा केबेठू पालन आरंभ कले? वर्षे 2-3 मास होगा। माने वर्षे 2-3 मास लानी आपण केतरा बेच उठलानी एथरे? 12-14टा बेच उठलानी। माने आपण फेज बाय फेज रखंती ना एका थर करे आनी की? फेज बाय फेज। जो फेज बाय फेज रखंती आपण चिक्स कोड पांती? बेंगल रो। बेंगल रो एठी लोकल रे कोडी मिलेन चिक्स? आ गुटा हमर ओडिसा अछि एठी सेट काइते हमर एटा भल होछि। बेंगल रो चिक्स टा भल पडुछि। केते रेट आछि गोटे गोटे चिक्स रो? 25 टंका नेखा गुटी ना होछि। 25 टंका आसला परे आपण केते मास हला परे बिक्री करछन्ती गोटे कुकुडा को? गोटे कुकुडा 2 मास 2.5 मास। 2 मास 2.5 मास ले आपण बिक्री करछन्ती। 2 मास रे केते ओजन होछि गोटे गोटे कुकुडा? 2 केजी। एवरेज 2 केजी आछि। खाद्य केते दउछन्ती? खाद्य भी ताने गुटे बेच रो जाउछि 100 कर 8 गुरा दाना। माने 100 कुकुडा को 8 गुरा दाना जब 2 मास रे। तो जतले बिक्री करछन्ती केते टंका लेखा रेट रे बिक्री करछन्ती? हमर एठी बिक्री करा होछि 130 टंका गुटा। अच्छा। हमर काटिवा सेंटर करा होछि काटा होछि 170 टंका केजी। माने निजे कटिंग करिक भी दउछन्ती? हां। ताले गोटा आपण बिकछन्ती 130 काटिकरी देले 170 लेखा बिक्री होय। इथरे 2 मास भितरे किछि रोग देखा जाय? रोग बॉयलर कुकुड़ा है तो बहुत कम। आपण भाबुचंती जे ब्रॉयलर कुकुड़ा रखिबाटा प्रॉफिट हबो ना एटा रखिबा? एटार ना होछि। बॉयलर जदी मरिबो एका सफाई जाउछि। अच्छा। ये मने 2-4टा मरिबो न नै। यार मोर्टालिटी बेसी नाही। आपण जो दाना दउचंती दाना को दाना दउचंती माने ब्रॉयलर कुकुड़ा को जो दाना दिया जाय से दाना दउचंती ना या पई अलगा किछि दाना रही? बॉयलर कुकुड़ा दाना देने या ठुकुरा खाइबे सही कुकुड़ा नहने मका गुंड गहम आ धान एका को जदी पेसी की दिया हुए ताने आ टिके 2.5 मास बेसी ना कि जो किंतु से भी से ओटे हो सेका को भी डीएनए भी हो किंतु टिके टाइम लागु छेडा अधिका टिके टाइम नै माने एटा धरम 2 मास रे जदी हे जाउची सेटा 2.5 मास रे होउची। अच्छा आपण जो दाना दउचंती दाना रो दाम केते रहउची केजी? दाना रो केजी 35 टका पड़ियो। जते बेले कुकुडा आपनकर धरंतु बड़ हे गला बड़ होला परे आपण अलगा को जगह को बिक्री करछन ना सब कटिंग करी? सब हमर एई सेंटर रे बिक्री होची। एई सेंटर बिक्री होची। एई एरिया रे आपनकर ब्रॉयलर डिमांड अधिका रहिची ना बनराज रो डिमांड? बॉयलर भी रहउची माने काको खाई नाही तिया टेस्ट पाई नाही से माने बॉयलर को जाउची। ये जे माने खाई गलेनी से माने बॉयलर टेस्ट कहार भलो हबो? ब्रॉयलर कुकुडा रो टेस्ट भलो हबो ना बनराज? यार भलो। बनराज को टेस्ट भलो हबो। आपण जो कुकुडा छाडुचंती छाडिला बेल को फेज बाय फेज करी छाडुचंती ना एका थर करे कि छाडुचंती? ना केबे भी मु एका थरे 1200 कुकुडा छाडेनी। आपण केते रखुचंती 1200 कुकुडा? मोर 300 नेखा बेच छाडा हुई प्रत्येक थर। 300 रखिले तक की चलची 1200 कुकुडा रहे। 300 कुकुडा बाबत को खर्च केते जाय आ प्रॉफिट केते कोन होय? 300 कुकुडा परे 12-14 हजार रुहे। 12 माने खर्च जाय कि 12-14 हजार टंका प्रॉफिट हुए जेतो आपण कटिंग सेंटर निजे करचंती परिश्रम सेतिर रहिछि। तबे गोटे कथा एठी पचारबी जे जदि आम चाषी भाई माने आपन सहित कांटेक्ट करिया पई चाहिबे आपन सहित जोगाजोग करिवे कि आपन को पाखो को आसी कि धरंतु आपन फार्म देखि कि जिवे तो आपन को मोबाइल नंबर टिके देई परिबे चाषी भाई को? हां देई हो। कोन तो मोबाइल नंबर? 7873532486। ठीक अच्छे दर्शक बंधु मु चाषी भाई नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में देदेवी आप चाहिए सहित जोगाजोग करेंगे। तेज आप सहित कथा बहुत भल लगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आजिर प्रश्न बनराज कुकुड़ा छुआ को केते टंका मूल्य किणुंट बोली चाषी भाई भिडियोटी कहते प्रश्नटीर उत्तर आप आज अर्थात 8 जून 2019 राति 12टा मध्य आम कमेंट बॉक्स रे दे पारिबे। उत्तरटी लेखिबा समय निजर गाँ ना एवं जिलार ना लेखिबा पई भूलंतु नाही।
एसत भिडटी को लाइक करने भूलु ना। विजेता ना आसंता काली अर्थात 9 जून 2019 सकाळ 10टा समय आम फेसबुक पेज रे घोषणा करा जिवो। विजेता अनुरोध करिवु से तांकर ना ठिकाना एवं मोबाइल नंबर सहित आम फेसबुक पेज को मेसेज करिवे। तेबे दर्शक बंधु आशा करूँ आपको आज भिडियोटी किसी मात्रा साहाय्य करिवो। आपण जदि बनराज कुकुड़ा चाहिए बाड़ी अगणार चाष करेंगे। जदि आपको आम भिडियोटी भल लगी ताले भिडियोटी को लाइक करूँ और सांग सहित शेयर करूँ। आपंकर जब किसी प्रश्न थाए ताले कमेंट बॉक्स में लिखूँ ना फेसबुक पेज को मेसेज करूँ। फेसबुक पेज लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन में दे देती। तेज दर्शक बंधु आज तो समय हो गला पुणी देखा आउ एक सुंदर भिडियो सहित से जाए रोचे। नमस्कार, जय जगन्नाथ।